सबसे पहले ये इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, फिर इसके फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। थोड़ा टाइम खराब है लाला, नई चीज हम भी ब्रांड ही है। तो चलिए शुरू करते हैं। भाभी जी पिला दो मिल्क। ना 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 वाटर। ये अच्छा ये अच्छा। बिग मिल्क भाभी जान। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। ब्रांड दिख रहा है, सही पकड़े हैं। अमूल दूध। साले तू दिख रहा है आपके दोनों ब्रांड। कम से कम 50 किलो के होंगे तरबूज। अभी मैं गाली नहीं दे सकता।